सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल साजिद मल्टीमीडिया को और बेल आइकन को दबाइए सबसे पहले वीडियो देखने। हे दोस्तों, ये देखिए आप, हमारे पास जला हुआ कॉइल है। तो हम इसे कैसे फर्स्ट कटिंग करेंगे, लेकिन हम इसे बहुत ही जल्द कैसे कटिंग करेंगे। तो दोस्तों, कटिंग करने के लिए हमको तो आर्मेचर ये तो लगेगा, कॉइल तो लगेगा ही। तो हम उसके साथ एक रील ले लिया, वायर से भरी हुई रील। तो हम इस रील के ऊपर ऐसा करके रखेंगे, ठीक है, अच्छी तरह उसके अंदर रखेंगे। तो देखिए रख दिया, अब हिलता उलता नहीं है, इधर भी जाता भी नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो अब हम कटिंग करेंगे ग्राइंडिंग मशीन से। हमारे पास ग्राइंडिंग मशीन है। तो इधर देखिए हमने वायर लगा दिया बोर्ड से, तो इधर हमारा लाइन आता है। तो हम चलिए स्टार्ट करते हैं कटिंग। दोस्तों देखिए, इधर हमारा पूरी की पूरी सारे के सारे मिडिल पॉइंट जो है वो काट दिया, लेकिन हमारा इधर एक छूट गया था। हम इसे भी कटिंग कर लेता हूँ। एक छूट गया, हमने फॉलो किया ही नहीं। दोस्तों आप देखिए, हमारा कोई भी कटिंग होने से बाकी नहीं है। तो इसे हम निकालेंगे। तो हम अपोजिट साइड में चला जाएंगे। तो देखिए हमारा कितना अच्छा से निकल के आता है। দেখে দেখে ব্যাপারটা কি দেখাবো, তো 8টায় বসবে, 9টায় বসবে, 8:30টায় বসবে, ভোরে রাগ করে খেলে ফেলে বড় রাস্তা করে মানুষ এসে তৈরি করে বসে আছে, আর উপরে টাইম দিয়ে চলে মানুষ সারা লোক পাই না, খরিদ্দার পাই না। আর
तो हमारा जो बाहर का कॉयल था वो निकल गया, तो हमारा अंदर का कॉयल आता है, तो हम उसे भी ऐसा करके निकालेंगे सारे को सारी। तो हमारा अंदर जो कॉयल है वो भी निकलना शुरू हो गया। तो हम ऐसा करके इसको ड्राइवर से ऊपर उठाएंगे, उसके बाद थोड़ा से अटक जाएगा तो हम इस प्लस से धर के पकड़ के उतार लेंगे। तो देखिए प्लस से हम उसे निकाल लेता हूँ। तो देखिए इधर हमारा फ्रेश होके जो हमारा कॉपर से वायरिंग था ऊपर का वायर से, तो हम उसी को सारे निकाल लिया। तो हमारा आर्मेचर फ्रेश बन गया। तो हम इसके अंदर वायरिंग शुरू करेंगे, ठीक है। वायरिंग हम दूसरे वीडियो में आपको दिखा दूंगा कैसे वायरिंग होता है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलता हूँ दूसरी वीडियो में।